ये बंदा पहली बार मॉल में गया था तो वो एस्केलेटर पर अपने हाथ अजीब तरीके से घुमाने लगा ताकि कूल लग सके, लेकिन सबको इम्प्रेस करने की बजाय लोगों ने मजाक बनाना चालू कर दिया। फिर लड़के ने कुछ ऐसा किया जिसे देखकर सब हैरान रह गए। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। तो देखो, फिर उसने अपनी मसल्स दिखाकर सभी लड़कियों